अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज फिर हम एक नए व्लॉग के साथ हाजिर हैं आपकी खिदमत में। आज हम आपको प्रॉपर इसकी जो है डक की एक्टिविटीज़ हम आपको दिखाएंगे कि ये क्या करती हैं और कैसे कैसे ये खाती हैं, पीती हैं और फिर चली जाती हैं। तो चले आए, मैं अब आपको दिखाता हूँ। जी तो गाइस ये देखें, ये वहाँ से आई हैं पीछे से, इन्होंने पानी पी है। पानी पी के अब ये इस तरफ आ गई हैं। तो ये है हमारा मिल्किंग पॉलर। यहाँ पे हम अपने एनिमल्स की जो है हम मिल्किंग करते हैं यहाँ पे। तो ये देखें, ये हमारी ये मशीन है। तो ये यहाँ पे इसलिए आती हैं, ये यहाँ पर जो है ये कुछ वंडा वगैरह जानवरों की खुराक इधर पड़ी होती है, तो ये वो खाने के लिए इधर आती हैं। तो बतखें, तो वहाँ पर ये जाती हैं, तो ये वहाँ पर सिर्फ़ ये पानी पीने के लिए जाती हैं और फिर ये यहाँ पर आ जाती हैं। तो हम आपको प्रॉपर जो है इसकी हम एक्टिविटीज़ हम आपसे शेयर करने लगे हैं। तो अज़ान भी होने लगी है, तो ज़रा भी हम थोड़ा सा इसको स्टॉप करते हैं। तो अज़ान के बाद जो है फिर हम आपको जो है इसकी प्रॉपर हम इनकी एक्टिविटीज़ आपसे शेयर करते हैं। जी तो गाइस हम वहाँ पे डक्स पे थे। तो डक्स जो थी वो हमारी उस साइड पर थी, तो वहाँ से ये आई हैं इस साइड पर ये पानी पीने के लिए। और पानी पी के ये देखें, ये मुर्गियाँ पानी पी रही हैं, तो वो चली गई हैं अब उस साइड पर। तो चले आए, मैं अब आपको दिखाता हूँ कि ये इस साइड पर क्या करने आई हैं। जी गाइस ये देखें, ये इस साइड पर आई हैं, ये यहाँ पर ये वाली खुराक खाने। वहाँ पे गई थी ये वंडा खाने, जो हम जानवरों को जो डालते हैं मिल्किंग के टाइम, वो वाला वंडा इन्होंने वहाँ पे खाया। और अब ये जो है, अब ये यहाँ पर ये आए हैं तूड़ी खाने के लिए। ये तूड़ी के अंदर जो चीज़ें ये मिक्स हैं, ये वो चीज़ें ये खा रहे हैं इनके बच्चे वगैरह। तो यहाँ से ये खाएंगी और खा के फिर उसके बाद अब ये दोबारा जाएंगी पानी पे। इनका सिर्फ काम यही है, इतना काम ही है। तो आप लोग भी अगर मतलब अपने कोई आपका कोई डेयरी फार्मिंग आप कर रहे हैं या कैटल फार्मिंग आप कर रहे हैं या कोई भी आपका ऐसा कोई ओपन कोई इस तरह का कोई सेटअप है, तो उसमें आप जो है इनको अपने डक्स को आप रखें और डक्स को आप इनको पालें आप। इंशाल्लाह ये जो है ये खुद ही खाती पीती रहती हैं। जहाँ पे ये इस तरह की चीज़ें पड़ी हों तो फिर तो फ़ायदा है कि आप लोग इसको रख सकते हैं। तो ये खुद ही खाती पीती रहती हैं। इनके ऊपर कोई स्पेशल आपने इनको कोई खुराक वगैरह फीड नहीं आपने देनी, ये खुद ही पल जाती हैं। तो ये माशाल्लाह ये खुद ही अंडे वगैरह बच्चे वगैरह ये खुद ही देती हैं, खुद ही पलती रहती हैं, खुद ही इनकी ब्रीड बढ़ती रहती है। ना तो आपने सिर्फ आपका काम इतना है कि आप इनके लिए जो है सिर्फ आप पानी का कोई सेटअप बनाएं, कोई किसी चीज़ के अंदर आप पानी रखें। तो उसमें फिर ये है कि चलो ये बच्चे खेल लेंगे, बड़े ये जो बच्चे हैं ये खेल लेंगे उसमें पानी के अंदर। ये पानी की शौकीन है, पानी में बहुत ज़्यादा रहती हैं, ये पानी में खेलती हैं। तो बाकी खुराक ये देखें, ये हर टाइम ये फुल रहते हैं माशाल्लाह। इनके ये देखें पोटे इनके चेक करें, ये देखें बच्चों के, ये देखें माशाल्लाह ये खाते पीते रहती हैं, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ, ये खाती पीती रहती हैं। ये खुद ही पल जाती हैं माशाल्लाह। तो इनको आप अगर आपने इनकी फ़ार्मिंग भी करनी है तो आप इसकी प्रॉपर फ़ार्मिंग भी कर सकते हैं। अगर आप प्रॉपर इसकी फ़ार्मिंग करेंगे तो उसके अंदर फिर आपको इसका प्रॉपर एक सेटअप इनका बनाना पड़ेगा और उसमें फिर आपको इनकी खुराक का बंदोबस्त भी आपको प्रॉपर ही करना पड़ेगा। तो अगर आप 2-4 जोड़े अगर आप रखते हैं तो वो तो चलें इस तरीके से पल जाते हैं कि ये, क्योंकि ये ना फिर एक ये सेफ्टी के लिए भी बहुत अच्छी है। मतलब एक ऐसे समझ लें कि ये आपका फ़ौजी हैं, ये आप फ़ौजी तैयार की हैं, ये आपके जो हैं ये सिक्योरिटी है ये आपकी। तो ये गेट पे जाके बैठ जाती हैं और वहाँ पे ये शोर शराबा बहुत ज़्यादा ये करती हैं। कोई आ जाता है तो ये उसको आने नहीं देती, पड़ जाती हैं उसके ऊपर, शोर शराबा करती हैं। ये देखें, ये अब इन्होंने ये यहाँ से खाया, अब ये खा के अब ये आगे की तरफ मूव कर रही हैं। अब ये देखते हैं कि ये अब किधर जा रही हैं। तो अब ये जाएंगे पानी की तरफ दोबारा। तो ये इनकी डेली की यही चीज़ है इनकी। ये देखें ये इनकी बस एक्टिविटी है, खाती हैं पीती हैं और फिर पानी पे, खाती हैं पीती हैं और फिर पानी पे। ये देखें अब ये पानी पे आ गए हैं दोबारा से इधर। वहाँ से ये खाया इन्होंने, खा के अब ये पानी पी रहे हैं। यहाँ से पानी पियेंगे फिर ये कहीं और निकल जाएंगे, फिर खाने के लिए चले जाएंगे। भाई इनका काम इतना ही है, ये खाती हैं पीती हैं और बस खाएंगी पिएंगी
बस इनका यही काम है। ये अब नेक्स्ट जगह पे अब ये मूव करेंगे। अब ये बच्चों को इन्होंने पानी पिलाया अपने, अब ये आगे की तरफ मूव कर देंगे। अब ये दोबारा जाएंगी अब खाने के लिए। बस ये इस तरीके से इनकी जो है डक्स की अगर आपने करनी है तो ये इनकी एक्टिविटीज़ हैं। इनके लिए कोई स्पेशल ना तो आपने कोई घर बनाना, ना ही स्पेशल आपने इनकी कोई फीड का इंतज़ाम करना, सिर्फ़ आपने एक पानी रखना, बस ये खुद ही खाती पीती रहती हैं। जो भी कुछ पड़ा होता है ये खुद ही खाती पीती रहती हैं। तो ये था गाइस आज का हमारा ब्लॉग। ये थी हमारी जो पेट्स एंड एनिमल्स के हवाले से जो हम डेली आपसे अपडेट्स शेयर करते रहते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी किया करें, लाइक शेयर भी किया करें, बेल आइकन भी प्रेस करें। ये देखें, ये दोबारा अब ये जा रही हैं उसी साइड पर जहाँ से हमने स्टार्ट लिया था। ये इनका काम है। तो चले आए, चलते हैं। अभी इनके साथ साथ कहाँ जा रही हैं ये देखें, ये आ गई हैं दोबारा इसी साइड पर। मुर्गियों को इन्होंने भगा दिया तो मैं भी आ रहा हूँ चल कर। ये देखें, अब ये दोबारा इसी साइड पर आ गए जहाँ से हमने स्टार्ट लिया था। अब ये यहाँ पे खाएंगी, फिर उसके बाद दोबारा पानी पे जाएंगी। ये देखें, दोबारा ये इसी साइड पर आ गई। तो ये इनका एक राउंड पूरा हो गया जो मैंने आपसे शेयर किया। ये यहाँ से चले, ये पूरे ये ऐसे ये चलते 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 ये जहाँ मुर्गियाँ बैठी हुई हैं ये वहाँ इन्होंने पानी पीना है। ठीक है, पानी पीने के बाद चलते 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 ये वो एंड में जहाँ पे वो ब्लू ड्रम रखे हुए हैं ये इन्होंने वहाँ पर जाना है। वहाँ जाके इन्होंने खा के फिर दोबारा इन्होंने यहाँ पे हाज़िरी लगानी है पानी पे। फिर उसके बाद दोबारा चलते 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 ये इन्होंने दोबारा आ जाना है इधर। यहाँ से इन्होंने दोबारा ऐसे खा पी के फिर दोबारा इनका एक राउंड पूरा हो जाएगा। तो ये यहाँ से फिर ये दोबारा ये खाएंगे, खा के फिर उसके बाद दोबारा ये चली जाएंगे पानी पर, ये वहाँ पर। बस ये इनकी डेली की अपडेट्स हैं और ये इनकी एक्टिविटीज़ हैं डेली की कि ये इन्होंने अपने राउंड पूरे करने हैं। पता नहीं कितने चक्कर लगाते होंगे ये। यहाँ से ये खाती हैं और वहाँ ये पानी पीती हैं, पानी पी के बस उसके बाद ये फिर आगे चली जाती हैं, फिर वहाँ से खाती हैं, फिर दोबारा पानी पे आती हैं, फिर दोबारा ये यहाँ पे आ जाती हैं, फिर यहाँ से जाती हैं, फिर उधर। ये ऐसे बस ये राउंड पूरे करती रहती हैं। बस इनका यही काम है। तो ये थी गाइस आज की हमारी डक्स के हवाले से आज का हमारा ब्लॉग था। तो इंशाल्लाह मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर भी किया करें। बहुत मेहनत से हम आपके लिए जो है वीडियोज़ बनाते हैं। तो इंशाल्लाह मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। हमें इजाज़त दें, तब तक के लिए अल्लाह।